बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसंता 3 घंटा मध्य वज्रपात सहित वर्षा 6 जिला को पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग। तेज आज राति सुधा वज्रपात सहित भयंकर वर्षा पवन नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। किसी स्थान में कुआपथर माड़ भी हो पारे। तेज जाना कौन सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेज राज्य में कालबैशाखी वर्षार प्रभाव लगी रही सकाळू अपराह्न जाए टाण खरा होता बेले अचानक कलाहांडिया मेघ घोटी आसुचे आउे बिजुली घड़घड़ी नादी देउछि एसहित प्रबल वर्षा पवन बहुचे। तेज एने सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग। आज भी किसी जिले में वज्रपात सहित वर्षा हो पारे एथि 6 जिला को सतर्क सूचना जहाँकि हाई अलर्ट जारी कर विभाग। तेज आगामी 3 घंटा मध्य नुआपड़ा कलाहांडी कंधमाल गंजाम रायगड़ा बलांगीर आदि जिलार किसी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा होवर संभावना रही जो यू जिलागुड़िक विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी कर बेले यू जिले में भीषण वज्रपात सहित 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही। सेपटे पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 3 दिन मध्य किसी स्थान में भयंकर कालबैशाखी हो पारे। कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में चलित वर्ष प्राक मौसुमी ऋतु में स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा रेकर्ड होइछे। ए वर्ष प्राक मौसुमी अर्थात 1 मार्च ठारू 19 एप्रिल मध्य राज्य में स्वाभाविक 38.9 मिलीमीटर तुलन में 60.5 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर जहाँकि स्वाभाविक ठारू 55% अधिक वर्षा रेकर्ड होता पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर सूचना रही।